સાહસ અને શૌર્ય ગાથા ગાય છે દીના દ્વારા પાછલા છવ્વીસ વર્ષોથી એક સ્ક્રેપ બુક સાચવી રાખવામાં આવે છે જે ઓગણીસો ના કારગિલ વિજય દિવસની યાદો ને રોજ જીવતી રાખે છે કારગિલ વિજય દિવસ દર વર્ષે નાયકોના સન્માનમાં ઉજવવામાં આવે છે ભારતીય સેનાના ઇતિહાસ આ સૌથી મુશ્કેલ યુદ્ધ સાઈઠ દિવસથી વધુ સમય સુધી લડાયું હતું અને છવ્વીસ જુલાઈ ઓગણીસો નવ્વાણું ના રોજ સમાપ્ત થયું જ્યારે ભારતીય સેના વિશ્વાસઘાત અને કપટ દ્વારા પાકિસ્તાન દ્વારા કબજે કરાયેલી ઉચ્ચ ચોકીઓ પર સફળતાપૂર્વક કબજો કર્યો હતો ખુદ સેનામાં જઈને પોતાનું સર્વસ્વ ન્યોછાવર કરવાની કીવના રાખનાર વિનાએ શાળાકાળ દરમિયાન એક પણ દિવસ ચૂક્યા વિના વર્ષ ઓગણીસો ના કાર્ડિક યુદ્ધના દુર્લભ ફોટા અને વિગતો એકત્રિત કરી હતી જે અખબારોમાં પ્રકાશિત થઈ હતી मैं एक आर्मी वेटरन की डॉटर हूँ ये जो बुक आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये 26 साल पुरानी बुक है जिसे मैंने 26 साल से संभाल के रखा है इस बुक में ऐसे रेयर रेयर फोटोग्राफ्स हैं कारगिल वॉर के जैसे कि आप सब जानते हैं कि कारगिल वॉर बहुत ही विषम परिस्थितियों में लड़ा गया था हमारे सोल्जर्स ने विषम परिस्थितियों में लड़कर जीत हासिल की थी फोटोग्राफ्स का कलेक्शन करने का रीज़न ये है कि जब मैंने कटिंग्स जब मैं कर रही थी इन फोटोग्राफ्स की न्यूज़पेपर से तो उस वक्त मैं स्कूल में थी जब मैं टीवी पर देख रही थी लड़ाइयाँ तो उस वक्त मैं सोच रही थी कि मैं भी जाकर सोल्जर्स के साथ में कंधे से कंधा मिलाकर मैं बॉर्डर पर लड़ाई लड़ूँ पर वो परिस्थिति कुछ अलग ही थी तो एक ट्रिब्यूट देने के हिसाब से मैंने हर सुबह मैं उठकर अपने नेबर्स के पास जाती थी वहाँ उनके जो न्यूज़पेपर में जो कारगिल वॉर की लड़ाइयों के जो रेयर फोटोग्राफ्स जो पब्लिश होते थे उन वो रेयर फोटोग्राफ्स का कटिंग करके मैं रोज सुबह उठकर अपनी स्क्रैप बुक में उनको पेस्ट करती थी

वीर जवानों और उनके परिवार ने कृतज्ञता व्यक्त करी थी एक ट्रिब्यूट है ये स्क्रैपबुक के माध्यम से जिसे मैंने 26 साल से संभाल के रखा है लोग आजकल अपने डॉक्यूमेंट्स को ही संभाल कर नहीं रख पाते हैं पर ये मैंने जो स्क्रैपबुक रखी है वो दिल से मैंने संभाल के रखी है और इस स्क्रैपबुक में ऐसे ऐसे रेयर फोटोग्राफ्स हैं कारगिल वॉर के जो आपको इंटरनेट पर अब नहीं मिलेंगे इस स्क्रैपबुक में ऐसे ऐसे रेयर फोटोग्राफ्स हैं जो मार्टियस सोल्जर्स के बायोडेटा के साथ में पब्लिश हुए हैं इसमें से एक फोटोग्राफ के बारे में आपको मैं बताना चाहूंगी कि कैसे सोल्जर बोतल का बेलन बनाकर रोटी बना रहा है एक सोल्जर ऐसा है जो बंकर में प्रार्थना कर रहा है ऐसे ऐसे बहुत सारे रेयर रेयर फोटोग्राफ्स हैं जो मेरी स्क्रैप बुक में आपको मिलेंगे और मैं फौज में नहीं जा पाई किस कारण पर इसक्रैप इस बुक के जरिए मैं हमारे सोल्जर्स को ट्रिब्यूट देना चाहूंगी उनकी फैमिलीज को मैं ट्रिब्यूट देना चाहूंगी ये बुक को मैंने पिछले छब्बीस साल से संभाल कर रखा है और मैं चाहती हूँ कि अगर मुझे मौका मिलेगा तो मैं हमारे जो रक्षा मंत्री हैं उनको भी मैं दिखाना चाहूंगी जो तीनों सेनाओं के प्रमुख हैं मैं उनको भी दिखाना चाहूंगी और ये जो स्क्रैप बुक है ये एक मेरी तरफ से ट्रिब्यूट है हमारे देश के सोल्जर्स को जिन्होंने कारगिल वॉर इतना जो विषम परिस्थिति में जो लड़ा गया था वो कैसे जीत हासिल की तो मेरी तरफ से मैं उन सभी सैनिकों को इस जो बहुत ही बेशकीमती बुक है जिसे मैंने 26 साल से संभाल के रखा है वो मैं देती हमारे को को। उनकी families को। नेशन ने ना सतत रहो फेसबुक इंस्टाग्राम